Your Excellency Samdek Hun Sen, Prime Minister of the Kingdom of Cambodia, Prime Minister Sri Narendra Modi ji, ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, I welcome you to today's ceremony where four documents will be exchanged between India and Cambodia. The first is the cultural exchange program for the year 2018-2022 to be exchanged by Mrs. Phorong Sakona, Minister of Culture and Fine Arts of Cambodia, and Dr. Mahesh Sharma, Minister of State for Culture, Environment, Forest and Climate Change. The second document is credit line agreement between Exim Bank of India and the Government of Cambodia for a line of credit to finance the Stung Swa Hub Water Resource Development Project for US$36.9 million to be exchanged by Mr. Phan Phala, Undersecretary of State, Ministry of Economy and Finance of Cambodia, and by Secretary East, Srimati Preeti Saran, Ministry of External Affairs. Next is the Mutual Legal Assistance in Criminal Matters Agreement to be exchanged by Mr. Siang La Press, Advisor on Transnational Crime, Ministry of Interior of Cambodia, and Srimati Preeti Saran, Secretary East, Ministry of External Affairs. Fourth MOU is on cooperation for prevention of human trafficking to be exchanged on the Cambodian side by Mrs. Cho Bun Ang, Secretary of State of the Ministry of Interior, and by Srimati Preeti Saran, Secretary East, Ministry of External Affairs. Excellencies, this concludes the exchange of documents ceremony. I now request my colleague, the spokesperson of the Ministry of External Affairs, to conduct the proceedings from here on. Good afternoon, friends. I welcome you all to this press event. To begin the proceedings, may I request the Honorable Prime Minister of India to deliver his statement to the media. Your Excellency. Excellency. The Prime Minister, Mr. Hun Sen of the Empire of Cambodia, all the honorable members of his delegation, eminent guests, friends from the media, ladies and gentlemen, good morning. Once again, your state visit 10 वर्ष के अंतराल के बाद हो रही है यद्यपि प्रधानमंत्री जी आप स्वयं भारत आपको भारत की आर्थिक प्रगति और सामाजिक परिवर्तनों को नजदीक से देखने का एक और अच्छा अवसर मिला है। दो दिन पहले हमने आसियान इंडिया कमेमोरेटिव समिट के दौरान आसियान भारत सहयोग पर विस्तार से चर्चा की। भारत और 10 आसियान देशों के नेताओं ने महत्वपूर्ण निर्णय लिए ताकि भारत और आसियान का सहयोग आने वाले वर्षों में नई ऊंचाइयों को प्राप्त करे। इस संबंध में प्रधानमंत्री हुन सेन ने मेरे निमंत्रण को स्वीकार कर समिट में उपस्थित होकर हमारा सम्मान बढ़ाया है। यही नहीं,
उन्होंने समिट के दौरान विचार विमर्श और उसके निर्णयों में बहुमूल्य योगदान दिया और इसके लिए उन्हें हृदय से धन्यवाद देता हूं। फ्रेंड्स, भारत कंबोडिया के पुरातन काल के ऐतिहासिक संबंध पिछली शताब्दी के उत्तरार्ध में और भी प्रगाढ़ हुए जब कंबोडिया के राजनीतिक परिवर्तनों के दौरान भारत अपने पुराने मित्र और उसके नागरिकों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा रहा। प्रधानमंत्री हुन सेन और मैं इस बात पर सहमत है कि समसामयिक विषयों आवश्यकताओं के अनुसार आज हमें अपने संबंधों को हर क्षेत्र में और भी गहरा बनाने की जरूरत है। भारत कंबोडिया के साथ अपनी साझेदारी को आर्थिक, सामाजिक विकास, कैपेसिटी बिल्डिंग, सांस्कृतिक, व्यापार, टूरिज्म और सामान्य लोगों के बीच संबंध जैसे सभी क्षेत्रों में बढ़ाने को तैयार ही नहीं, प्रतिबद्ध है। हमारे सांस्कृतिक संबंधों में हमारी साझा विरासत का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है 12वीं शताब्दी में बनाए गए ऐतिहासिक अंकोरवाट मंदिर का रिस्टोरेशन इस सहयोग का उदाहरण है। भारत को प्रसन्नता है कि कंबोडिया में इस सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण और संवर्धन के लिए हम योगदान कर सके। हमारी भाषाएं भी पाली और संस्कृत के स्रोतों से निकली हैं। यह हर्ष का विषय है कि हमारे ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंधों की जड़ें बहुत गहरी है और इसलिए आपसी टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए अनेक अनेक संभावनाएं भी हैं। फ्रेंड्स, भारत के लिए यह खुशी की बात है कि हमारे मित्र देश कंबोडिया तेजी से आर्थिक प्रगति कर रहा है और पिछले 2 दशक में सालाना 7% की वृद्धि कंबोडिया ने करके दिखाई है। भारत दुनिया की सबसे तेज गति से वृद्धि करने वाले बड़ी अर्थव्यवस्था है, क्योंकि हमारे मूल्य और संस्कृति मिलती जुलती हैं। इसलिए हमारे दोनों देशों के बीच व्यापार को बढ़ाने में एक स्वाभाविक सिनर्जी हो सकती है। कंबोडिया की लिबरल इकोनॉमिक पॉलिसीज और आसियान इकोनॉमिक कम्युनिटी की स्थापना कंबोडिया में भारतीय निवेश के लिए एक अच्छा अवसर प्रदान करती है, खासतौर पर स्वास्थ्य, औषधि, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कृषि, ऑटोमोबाइल और ऑटो पुर्जे, टेक्सटाइल, ऐसे अनेक क्षेत्रों में हम सहयोग कर सकते हैं। मुझे विश्वास है कि आने वाले वर्षों में हमारे द्विपक्षीय व्यापार में वृद्धि होगी और भारत से और भी अधिक निवेशक तथा व्यापारी कंबोडिया में लाभप्रद उपस्थिति बना सकेंगे। फ्रेंड्स, डेवलपमेंट कोऑपरेशन भारत कंबोडिया के संबंधों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। कंबोडिया के सामाजिक आर्थिक विकास में एक महत्वपूर्ण साथी के तौर पर भारत की प्रतिबद्धता हमेशा ही रही है और आगे भी रहेगी। हमने कंबोडिया सरकार की जरूरतों के मुताबिक प्रोजेक्ट के लिए कई और लाइन ऑफ क्रेडिट प्रस्तावित की हैं, खास तौर पर स्वास्थ्य, कनेक्टिविटी, डिजिटल कनेक्टिविटी के क्षेत्रों में। हर साल भारत कंबोडिया में 5 क्विक
इंपैक्ट प्रोजेक्ट कार्यान्वित कर रहा है। इन प्रोजेक्ट की संख्या सालाना 5 से बढ़ाकर 10 करने का निर्णय हमने लिया है। 500 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट डेवलपमेंट फंड हमने स्थापित किया है। इस फंड का इस्तेमाल भारत के उद्योग और बिजनेस का विस्तार करने के लिए और सप्लाई चेन को कॉस्ट इफेक्टिव बनाने के लिए किया जा सकता है। हम कंबोडिया में एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस इन आईटी एंड आईटी एनेबल्ड सर्विसेज की स्थापना कर रहे हैं। भारत 5 दशक से भी अधिक पुराने इंडियन टेक्नोलॉजी एंड इकोनॉमिक कोऑपरेशन प्रोग्राम में कंबोडिया का सक्रिय साथी है। 1400 से भी अधिक कंबोडिया के नागरिकों ने इस प्रोग्राम के द्वारा कैपेसिटी बिल्डिंग की ट्रेनिंग हासिल की है। हम भविष्य में भी यह कार्यक्रम जारी रखेंगे और कंबोडिया की जरूरतों के मुताबिक इसका विस्तार के लिए भी हम तैयार हैं। फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मंच पर हमारे दोनों देशों के बीच गहरा सहयोग है और अनेक क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर हमारे विश्वसनीय संबंध रहे हैं। मौजूदा सिनर्जी को और भी बढ़ाते हुए भारत और कंबोडिया एक दूसरे का अंतर्राष्ट्रीय मंच पर समर्थन प्रदान करते रहेंगे। अंत में मैं प्रधानमंत्री हुन सेन को भारत के अभिन्न मित्र और सम्मानीय अतिथि के रूप में उनकी इस भारत यात्रा के लिए धन्यवाद देता हूं। मैं आशा करता हूं कि उनका भारत में प्रवास सुखद और यादगार रहेगा। मैं यह भी आश्वासन देता हूं कि भारत आने वाले समय में कंबोडिया के साथ और भी घनिष्ठ सहयोग बढ़ाने के लिए तैयार है, ताकि कंबोडिया और उसके नागरिकों के साथ हमारे गहरे और परंपरागत गहरे संबंध और भी मजबूत हो सके। फिर एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। थैंक यू सर। May I now request the Honorable Prime Minister of Cambodia to deliver his remarks to the media. Adam Narendra Modi khom pat che meka sabai ri ri nang som thlai amno kun chpu pia pik do leuk ka kuoy leuk ta ket hai che pia pik ta pu pin ta doy mattaphiep samrap सच है कि मैं भारत को अच्छी तरह जानता हूँ। जब मैं 29 वर्ष का था, मैं पहली दफ़ा भारत आया और उप प्रधानमंत्री के रूप में आया, और भारत के कंबोडिया के विदेश मंत्री के रूप में भी मैं यहाँ आया हूँ। 1981 में मैं भारत आया था। आज 37 वर्ष हो चुके हैं जब से मैंने पहली यात्रा की है भारत में, और यह एक कई आधिकारिक यात्राएं मैंने की है। हमारे सहयोग को और बढ़ाया है, विश्वास बढ़ाया है हमारे दोनों देश के बीच, जो कंबोडिया के लोग हैं वे आपने जब हम कंबोडिया में बहुत सारी कठिनाइयां हो रही थी उस वक्त भारत ने हमें मान्यता प्रदान की। यह सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश था जिसने कंबोडिया को लोकतांत्रिक मान्यता प्रदान की है 1981 में, और जब से कंबोडिया
को बहुत सहायता मिली है भारत की ओर से कई सारे विकास सहयोग के परियोजनाएं हमने किए हैं मानव संसाधन विकास हुआ है और यह एक बहुत ही एक ठोस नींव है कंबोडिया के अफसरों के लिए उनको प्रशिक्षण मिलने का अवसर मिला है ताकि वे और कुशलता से अपना काम कर सकते हैं कुछ कंबोडिया में मैं आपकी जो पहल है प्रधानमंत्री मोदी आपका जो पहल है आपने इस उचित समय आपने चुना है आसियान भारत स्मारक सम्मेलन का आयोजन करने के लिए यह इस सम्मेलन का रजत वर्षगांठ है और आपने आसियान के नेताओं को भारत के 69वें गणतंत्र दिवस के समारोह में भाग लेने के लिए भी आमंत्रित किया है और हमें इस अवसर पर यहाँ पे एक आधिकारिक यात्रा करने का भी मौका मिला सहयोग बढ़ाने के लिए हमारे दोनों देश के बीच में मैं बहुत मुझे गर्व है ये जो अच्छे संबंध है हमारे बीच में पुरातन समय से और हम चाहते हैं कि आगे भी भविष्य में भी ये संबंध बने रहे हैं हमारे सहयोग के बारे में विस्तार में हमने चर्चा की और हमने कुछ समझौतों पर हस्ताक्षर किया कुछ MOUs पर हस्ताक्षर किया और मैं आशा करता हूं कि भविष्य में भी इन समझौतों का सफलता से क्रियान्वयन होगा और मैं यह खुश हूँ यह देख के जहाँ तक द्विपक्षीय बैठक के दौरान और आसियान भारत के बैठकों के दौरान आपने बहुत सुझाव दिए हमारे सहयोग को बढ़ाने के लिए आसियान देशों के साथ सहयोग को बढ़ाने के लिए लुक ईस्ट पॉलिसी और एक्ट ईस्ट पॉलिसी के माध्यम से और कंबोडिया को भी बहुत लाभ मिला है नीतियों से मैं मीडिया के लोगों को ये भी कहना चाहूँगा कि मेरी जो यात्रा है मैं देख सकता हूँ कि भारत कंबोडिया की सहायता कर सकता है सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी इसका इस्तेमाल कृषि के क्षेत्र में हो सकता है और इसलिए मैं प्रधानमंत्री को अनुरोध करूँगा कि वे प्राथमिकता दे कंबोडिया की सहायता करने के लिए ताकि हम सॉइल का विश्लेषण करें क्रॉप जोनिंग के लिए कंबोडिया में इससे हमें बहुत लाभ मिलेगा और कंबोडिया के किसानों को बहुत लाभ मिलेगा जहाँ तक पर्यटन का सवाल है और अन्य क्षेत्र है यहाँ पे भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं और हम चाहते हैं कि भारतीय निवेशक वे कंबोडिया आए और आज दोपहर को मैं उनसे मिलूंगा भी भारतीय उद्योग जगत के लोगों से मिलूंगा और हम चाहते हैं कि भारत और अधिक निवेश करे कंबोडिया में हमारे सहयोग के लिए मैं बहुत आभारी हूँ अंतर्राष्ट्रीय मंच पर समेत और क्षेत्रीय सहयोग के लिए भी हमने और अधिक सहयोग के बारे में विवाद किया संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना रक्षक बलों के साथ और मैं आशा करता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी वे कंबोडिया की यात्रा जरूर करेंगे जब उचित सुविधाजनक समय पर और माननीय प्रधानमंत्री की यात्रा कंबोडिया में और अधिक सफलता लाएगा हमारे सहयोग में और हम भारतीय पर्यटन को बढ़ावा दे सकते हैं भारतीय निवेशकों को प्रोत्साहित करेगा ये कंबोडिया में निवेश करने के लिए आपके आतिथ्य सत्कार के लिए और स्वागत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद प्रधानमंत्री जी और भारत के लोगों के लिए भी उनके समर्थन के लिए धन्यवाद दिस कंक्लूड्स दिस प्रेसिडेंट थैंक यू ऑल फॉर जॉइनिंग